नवसारी जो शहर है वो पूर्णा नदी के किनारे बसा हुआ शहर है। यहाँ पे पूर्णा नदी की सपाटी अभी 23 फुट पे स्थित है और 23 फुट की सपाटी पे ही हमारा जो विस्तार है बेसरखाड़ा विस्तार, वो नीचान वाला विस्तार होने की वजह से करीबन अभी 50-60 घरों में पानी घुसना शुरू हो गया है। पानी घुसने की वजह से यहाँ पे लोगों को काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। घर में जो सामान है, अचानक ही पानी आ जाने की वजह से घर में जो सामान पड़ा है, जो गर्भगृह है, वो सब भीगने के कारण ख़राब होने की चालू हो गई है।